हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आज हम अब्दुल हलीम शरर के बारे में मुख्तर सी मालूम और फिर दो से बारी के बारे में कुछ सवाल देखेंगे अब्दुल हलीम शरर अब्दुल हलीम शरर लखनऊ में अठारह सौ साठ में पैदा हुए उनके वालिद का नाम तफजुल हुसैन था 1926 में लखनऊ में ही उनका इंतकाल हो गया अब्दुल हलीम शरर की शरर ने शादी कब की थी अब्दुल हलीम शरर ने शादी अठारह में की थी इसके बाद आते हैं दूसरे सवाल पर शरर ने शादी कितने साल की उम्र में की थी शरर ने शादी अठारह साल की उम्र में की थी इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन पर दिलगुदास रिसाला शरर ने कब जारी किया था इसका सही जवाब है दिलगुदास रिसाला शरर ने अठारह सौ एटीन एटी सेवन में जारी किया था इसके बाद आते हैं नेक्स्ट सवाल पर शरर की वफात कितने साल की उम्र में हुई थी शरर की वफात सिक्सटी सिक्स 66 साल की उम्र में हुई थी फिरदो से बरी को शरर ने अठारह में हैदराबाद में मुकम्मल किया फिरदो से बरी ये एक तारीख़ी नावल भी है इसके अलावा मल्क अज़ीज़ वर्जीना ये अब्दुल हलीम शरर का पहला तारीख़ी नाल है नाल फिरदो से बरी में कितने बाब है नाल फिरदोसे बरी में नौ अब नौ बाब है नौ बाब या नौ अफवाब है पहला है परियों का दूसरा है जमरत तो कहा गई तीसरा है मौला आला का सफ़र चौथा है फिर दो से बड़ी, पाँचवा है वही आलम फिर वही आलम अनासर छठा है मरदोद अजली सातवा है बलखान खातून का, का सफ़र आठवा है अफशा रज और नवा है इंतकाम ये कुल नौ अफवाब है फिरदो से बरी में अफ् राज फिरदो से बरी का कौन सा बाब है इस तरह से भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इसका सही जवाब है आठवां बाब अफशः राज ये फिरदो से बरी का आठवां बाब है कोहे तालकान में किस की खबर थी इसका सही जवाब है कोहे तालकान में मूसा की खबर थी इसके बाद आते हैं नेक्स्ट सवाल पर मस्जिदलशाम कहाँ पर वाक़ था और इसका सही जवाब है मस्जिदलशामीन हल्ब में वाक़ था हुसैन को हुसैन को फिर दो से बरी के रास्ते में कौन मिला था और इसका सही जवाब है हुसैन को फिर दो से बरी के रास्ते में मायने मिला था नेक्स्ट क्वेश्चन है मरजान किस नावल का किरदार है और इसका सही जवाब है फिर दो से बरी ये वाला क्वेश्चन पिछले साल के एग्ज़ाम में आ चुका है इसके बाद है हर ज़ाहिर का एक बातिन होता है ये अल्फाज फिर दो से बरी में कौन सा किरदार कहता है इसका सही जवाब है तो शेख अली वजूदी हर ज़ाहिर का एक बातिन होता है यह अल्फा फिरदोसे बरी में शेख अली वजूदी कहता है। हुसैन फिरदोसे बरी में कितना रुका था जब हुसैन पहली बार अपने चचा इल, आ, इमाम नज़मुद्दीन का कत्ल करता है तो उससे इनाम के तौर पर बरी की सैर करवाई जाती है तो वहाँ पर वो एक हफ़्ता रुकता है हुसैन फिर दो से बरी में एक हफ़्ता रुका था शेख वजूदी का असल नाम क्या था शेख अली वजूदी का असल नाम शरीफ अली था इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर दीदार ने किसे कत्ल किया था दीदार ने चुक्ताई खान को कत्ल किया था जो कि मलकान खातून और मनकूखा के वालिद भी थे और उनकी ही मौत का बदला लेने के लिए बलखान खातून फिर दो से बरी में आती है इसके बाद है ज़मरद ने बलखान खातून को किस दिन बुलाया था ज़मरत ने बलखान खातून को सत्ताविस रमज़ान को बुलाया था इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर ज़मरत और हुसैन का निकाह किसके तो किसकी तौसील से होता है इसका सही जवाब है बलकान खातून। ज़मरत और हुसैन का निकाह बलकान ख़ातून की तोसिल से होता है ज़मरत और हुसैन का निकाह कौन पढ़ाता है और इसका सही जवाब है शेख नसीरुद्दीन नसीिरन हुसैन अपना इंतकाम लेते हुए सबसे पहले किसका का कत्ल करता है इसका सही जवाब है काजिम जुनूनी जब हुसैन को उस नकली जन्नत के बारे में पता चलता है तो अपना बदला लेते हुए सबसे पहले काजिम जुनूनी को ख़त्ल करता है हुसैन को नूर अजल का चिराग कौन कहता है और इसका सही जवाब है शेख अली वजूदी हुसैन को नूर अजल का चिराग शेख अली वजूदी कहते हैं बरजफ़ कुबरा किसे कहा जाता है और इसका सही जवाब है इमाम खयामत को बऱ़़़़ कुब्र कहा जाता है इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर हुसैन के चचा के वालिद कहाँ के रहने वाले थे और इसका सही जवाब है हुसैन के चचा के वालिद काबुल के रहने वाले थे अगर बरज़ कुब्रा लक़ब इमाम खयामत है अगर बऱ़ बर का लक़ब इमाम क़ाम कयामत है तो आलमिन कुबरा किसका लकब है और इसका सही जवाब है इमाम कयामत। दोनों का जवाब एक ही है तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए एंड कमेंट कीजिए अल्लाह हाफ़